अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, बारिशों का एक सिलसिला पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जनवरी के पहले हफ्ते से दाखिल होने जा रहा है, जो कि कराची तक कश्मीर तमाम तर इलाकों में शदीद बारिशों का बायस बनेगा। मुल्क भर में साल नौ का आगाज़ इंशाअल्लाह अच्छी बारिशों से हो रहा है। चूँकि हम हर शहर का नाम नहीं ले सकते, लिहाजा आपसे दरख्वास्त है कि आप पाकिस्तान वेदर फोरकास्ट के इस वीडियो पर कमेंट कीजिए, अपने शहर का नाम लिखिए। मैं आपको तफसीली मौसमी सूरत हाल से आगाह करूँगा। बारिशों का ये सिलसिला 3 या 4 तारीख से पाकिस्तान में दाखिल होगा और इस दौरान बहर अरब से नामालूद हवाएं पाकिस्तान के तमाम तर इलाकों को अपनी लपेट में ले लेंगी। तब तक पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाके धुंध की लपेट में रहेंगे। ये बारिशों का सिलसिला कराची तक कश्मीर तमाम तर इलाकों में शदीद बारिशों का बायस बनेगा। गुज़िश्ता स्पेल के दौरान जहाँ कराची में अच्छी बारिशें हुई, मुतवक्किल स्पेल के दौरान भी इंशाअल्लाह अच्छी बारिशों की तवक्को की जा रही है। इस दौरान केपी के वेदर काफ़ी ज़्यादा रेनी रहेगा, मामूल से ज़्यादा बर्फ़बारी और बारिश मुतवक्की है। इसी तरह इस्लामाबाद वेदर, रावलपिंडी वेदर, गुजरांवाला वेदर, लाहौर वेदर, फैसलाबाद वेदर, भावलपुर, रहीमिया खान, भावलनगर वेदर, ये सारे तमाम इलाके, मुल्तान, डेरा गाजी खान, इन इलाकों में अच्छी बारिशों के इम्कान हैं, जबकि शुमाली पंजाब के इलाके शदीद बारिशें देखेंगे। बलूचिस्तान वेदर भी इस दौरान 100% रेनी रहेगा। अक्सर इलाकों में तेज़ बारिशों के इम्कान हैं, जबकि कोयटा वेदर इस दौरान काफ़ी ज़्यादा स्नोफॉल हासिल कर सकता है। तस्करा किया जाए कश्मीर का, तो कश्मीर में भी इस दौरान अच्छी बारिशों के इम्कान हैं, पहाड़ों पर अच्छी बर्फबारी मुतवक्की है। सिंध में इस दौरान कराची के अलावा भी दीगर तमाम तर मुकामात अच्छी बारिशें देखेंगे और इस दौरान इंशाअल्लाह इन इलाकों में अच्छी बारिशें देखने को मिलेंगी। मज़ीद तफसीलात, अपडेट्स और वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए। शुक्रिया।